चलो दोस्तों, देखो ये आ गया और ये देखो ट्रेन बढ़ गई है अभी। एक्सीडेंट हो गया। इस एक्सीडेंट हो इंडियन गया ने आके ट्रेनों इस का। मालगाड़ी में ठोक दी। इस हाँ, मालगाड़ी को पुलिस ठोक दी वालों को तो इसी ट्रेन की ने। खबर भी नहीं होगी। अभी एक काम जाके करता हूँ, मैं बताएगा फटाफट से पुलिस जाके वालों पुलिस को। वालों को और बता आता हूँ, ये फिर सोच मेरे को रहा है मेडल कि मिलेगा सरकार की हमको तरफ से। गोल्ड मेडल फुल मिलेगा। पैसा। देखो ये जा रहा है। ओए, ये क्या? ये गाय तो वो बिल्कुल ये देखो, ट्रेन के ये आगे गाय खड़ी है। ट्रेन के आगे अगर आ गई ड्राइवर ने है। थोड़ी सी भी ट्रेन चला दी है तो कुछ जब नहीं ये जाएगी। इनको बचाएगा। मुझे ही कुछ करना होगा। ओए, ये गाय भी इसकी तरफ भागी जा रही ये है। मेरे देखो को ये लग रहा है दोनों ये गाय इसकी आ माँ गई। है। यार ऐसे तो ये बच्चा अपनी माँ के फिर ये नहीं सामने को बचा चला लेगा। जाएगा। ये तो मैं बिल्कुल नहीं इस देख भैया सकता। के लिए मेरे को ही कुछ करना होगा। एक चैनल को काम करता हूँ, सब्सक्राइब जाके कर दो। बचाता हूँ। ये कितने अच्छा चलो काम किया है फाइनली इस मैंने इस गाय इंसान की जान बचा ली। इसी बात पे सब्सक्राइब तो